वेलकम टू गेमिंग गियर्स एंड गैजेट्स। वेलकम फ्रेंड्स। आज हम एक पीसी बिल्ड करने जा रहे हैं अंडर 70,000 और मैं ऐसा समझता हूँ कि रनिंग टाइम में एट प्रेजेंट दिस इज़ द बेस्ट पीसी कॉन्फ़िगरेशन इन अंडर 70,000। तो आइए देखते हैं इस पीसी में हमने क्या क्या लगाया है। वेलकम फ्रेंड्स, वेलकम टू गेमिंग गियर्स एंड गैजेट्स। और आज हम अपने फ्रेंड रेयान शमीम के लिए एक गेमिंग पीसी असेंबल करने वाले हैं। रेयान शमीम है गाजियाबाद के परिवर्तन स्कूल में 8th स्टैंडर्ड के स्टूडेंट और बचपन से ही इन्हें गेमिंग का शौक है। तो आफ्टर प्ले स्टेशन एंड एक्सबॉक्स अब ये फाइनली एक गेमिंग रिग पे पहुंचे हैं। तो लेट अस सी कि हाउ वी असेंबल दिस पीसी और रेयान शमीम का एक्सपीरियंस कैसे रहता है इनके साथ। आपने ये जो कॉन्फ़िगरेशन सिलेक्ट करी है रेयान, ये क्या देख के करी? ये देख के करिए कि ये गेम्स 1080p पे 60 fps के ऊपर चला पाए। ओके, दैट विल बी ग्रेट। तो आइए असेंबल करते हैं रेयान शमीम के लिए एक गेमिंग रिग। इस पीसी में हम यूज़ कर रहे हैं फॉक्सिन का RGB कैबिनेट विद 6 RGB फैंस, 3 इन द फ्रंट साइड, 1 इन द बैक एंड 2 इन द टॉप। तो कूलिंग के लिए बहुत अच्छा है और इट इज़ ओपन फ्रॉम द अपर साइड। 2 USB 3.0, एक USB 3.1, हेडफोन और माइक के लिए सेपरेट जैक है और ट्रांसपेरेंट बिल्ट है इसका। साइड से टेम्पर्ड ग्लास के साथ यूज़ करते हैं इसे। लीजिए, आप करोगे ना जी ठीक है। तो अब हम इसकी सैम्पलिंग स्टार्ट कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम कैबिनेट में SMPS फिट करेंगे। तो यहाँ हम यूज़ कर रहे हैं फॉक्सिन की एक फुल ट्रांसपेरेंट टेम्पर्ड ग्लास कैबिनेट विद 6 RGB कूलिंग फैंस और हम इसमें यूज़ करने वाले हैं कूलर मास्टर का 550 वॉट का पावर सप्लाई। इसमें निकला एक पावर केबल और ये है हमारा 550 वॉट का पावर सप्लाई। दिस इज ऑल्सो हैविंग ए वेरी गुड कूलिंग फैन जो इसको टेम्परेचर को इंक्रीज नहीं होने देता है। For better performance and for better response time इसमें एक SSD लगा रहे हैं 240 GB की। CPU में हम लगाएंगे Ryzen 5 3400G प्रोसेसर with Vega Radeon second graphics with 4 core and 8 thread processor, accelerates up to 4.2 GHz with 6 MB cache। इसके अंदर हम यूज़ कर रहे हैं MSI का B450 Gaming Pro Carbon AC मदरबोर्ड। ये मदरबोर्ड आता है 2 M2 SSD स्लॉट्स के साथ जिसमें आप लगा सकते हैं NVMe हार्ड ड्राइव्स। अगर मैं मदरबोर्ड के पोर्ट्स की बात करूं तो ये आते हैं डेडिकेटेड बायोस अपडेट बटन के साथ विद कीबोर्ड स्लॉट, USB 3.1 3.0 पोर्ट्स के साथ, थंडरबोल्ट विद डिस्प्ले पोर्ट एंड HDMI। इस मदरबोर्ड में 2 डुअल एंटीना वाईफाई भी अवेलेबल है। G.Skill की रिप जॉज DDR4 8GB के 2 मॉड्यूल हम यूज़ करेंगे। Inno3D का 1660 Ti and 6GB मॉड्यूल यूज़ करेंगे। तो अब हम मदरबोर्ड पे प्रोसेसर को माउंट करेंगे। तो लेट्स ओपन इट। दिस इज योर Ryzen 5 3400 with a heavy heatsink fan।
अब हम इसे माउंट करने वाले हैं अपने प्रोसेसर पे, और हम थोड़ा क्लोज लुक लेंगे बिकॉज ये छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं इस पे। तो अब रेयान हमारे लिए अनबॉक्स करेंगे इसे। तो मदरबोर्ड में निकला है हमारा मदरबोर्ड, उसका कैबिनेट का पीछे का स्टील वाला पत्ती, एंड इसी के ऊपर एक बार केबल्स दिखाइए रेयान जी इनकी। इसमें हमें मिलते हैं साटा केबल्स हमारे RGBN फैंस कनेक्ट करने के लिए, और हाँ दिस कम्स विद एन गीगाबिट वाईफाई। तो हमें इसमें मिलते हैं डुअल एंटीना इस मदरबोर्ड में, एंड विद अ ड्राइवर CD। तो अब हम इसमें प्रोसेसर माउंट करेंगे। Now we are opening the processor. AMD प्रोसेसर्स को अनबॉक्स करते टाइम बहुत ध्यान रखना चाहिए बिकॉज इट इज़ अ पिन बेस्ड प्रोसेसर। तो ये पीछे के पिन्स अगर डैमेज हो गए तो समझिए कि आपका नया प्रोसेसर खरीदने का टाइम आ गया है। तो आप इसे आप देख लो उसमें This is our processor AMD Ryzen 5 3400G, अगर आप देख पा रहे हो तो। और हम इसे माउंट करेंगे अपने मदरबोर्ड पे जो कि है M4 सॉकेट के साथ। और इसे माउंट करते टाइम हम इसके क्लिप्स के ध्यान रखना होता है। तो मदरबोर्ड सॉकेट पे निशान होता है और जो कि प्रोसेसर के कट से मैच करता है, और उसी हिसाब से हम वो प्रोसेसर उसमें रख देते हैं। और ज़्यादा ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करनी है प्रोसेसर के साथ। इफ़ इट इज़ प्रॉपरली माउंटेड तो वो बहुत आराम से उसके साथ फिट हो जाएगा। सी द ब्यूटी ऑफ द प्रोडक्ट। अब रेयान माउंट करेंगे उसमें अपना फैन। क्या करेंगे? फैन माउंट। तो हियर अभी हमने क्या देखा है कि इस AMD प्रोसेसर के साथ मदरबोर्ड पे माउंट करने के लिए हमें जो उसमें प्री फिक्स्ड प्लास्टिक के लॉक्स हैं टू क्लिप द फैन, वो हटाने पड़ेंगे क्योंकि दिस फैन विल माउंट डायरेक्टली टू द मदरबोर्ड। तो अब रेयान इन्हें हटाएंगे उसमें से। ये लॉक्स हमने हटा दिए हैं इसके, एंड वी आर माउंटिंग आवर प्रोसेसर। तो इस तरह से हमारा फैन इसमें लग गया है, एंड इट इज़ क्वाइट स्टडी। अभी इसमें से निकलेगा नहीं, एंड इट्स वर्किंग। हमें इसका केबल लगाना होगा फैन CPU फैन जैक में, लाइक दिस, एंड हियर इट गोस। अब हम मदरबोर्ड माउंट करेंगे कैबिनेट में। Under 70,000 की रेंज में this PC is an ideal PC for a home user or a gamer or a new gamer you can say। एंड इस टाइप के PC बिल्ड्स में एक ख़ास बात ये रहती है कि इसमें आगे के लिए फ्यूचर में अपग्रेड कराने के लिए बहुत सारे ऑप्शंस खुले रहते हैं। लाइक आप इसमें SSDs बढ़वा सकते हैं, आप इसका प्रोसेसर अपग्रेड कर सकते हैं, आप इसमें और बेहतर ग्राफिक्स कार्ड्स लगवा सकते हैं। तो इट इज़ अ फ्यूचर रेडी PC जिसमें आप बहुत सारे अपग्रेड्स भी कर सकते हैं। तो दिस इज़ आवर PC रेडी टू वर्क। और अगर आप देखें तो हमारा केबल मैनेजमेंट किस तरीके का है कि इट सीम्स लाइक इट्स ए केबल फ्री असेंबलिंग, नीट एंड क्लीन सिस्टम होता है, तो उसको चलाने का मज़ा ही अलग है। तो दैट इज़ ऑल फॉर टुडेज़ वीडियो दोस्तों। वीडियो को एंड तक देखने के लिए शुक्रिया।
और आप हमें ज्वाइन करिए हमारे फेसबुक गेमिंग गियर्स एंड गैजेट्स में, उसका लिंक नीचे दिया गया है। साथ में इंस्टा और यूट्यूब पे हमें फॉलो कीजिए एंड यू विल गेट लेटेस्ट अपडेट्स अबाउट गेमिंग इंडस्ट्री, नए लैपटॉप्स, गेमिंग लैपटॉप्स एंड मैनी मच मोर डिटेल्स एंड अपडेट्स। और बहुत जल्दी हम गेमिंग इवेंट भी ऑर्गेनाइज करेंगे अपने चैनल्स पे। इसके साथ ही हमारे नेक्स्ट वीडियोस में बहुत ही अच्छे वीडियोस हम आपके लिए लेके आने वाले हैं। ख़ास तौर से हमारा बैटमैन गेमिंग डेस्कटॉप का वीडियो विल बी ए ग्रेट वीडियो। मैं आप सभी से गुजारिश करूँगा वीडियो ज़रूर देखें, बने रहिए गेमिंग गियर्स एंड गैजेट्स पे एंड स्टे ट्यून्ड।